तो अभी गाइस अनबॉक्सिंग करते हैं न्यू फ्रिज की, जो कि मैंने मंगाया था अपने रूम के लिए, जो कि मेरे रूम में रहेगा। ये देखो छोटा वाला फ्रिज है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। क्योंकि भाई रूम में ना फ्रिज की बहुत जरूरत है, क्योंकि भाई बहुत सारे फ्रूट्स वगैरह मैं रूम में रखता हूँ और बहुत सारे स्मूदी वगैरह बनाने के लिए, या फिर ठंडा पानी चाहिए हो तो एक छोटा फ्रिज रूम में रहेगा। दिखेगा नहीं, वो हम हिडन करेंगे। कॉफी कॉर्नर बना रहा हूँ मैं, उसमें रखेंगे। तो लाइक कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब कर देना।